फ्रेंड्स, सबके पास ओवन ज़रूर होता है, चाहे छोटा हो या इस तरह से बड़ा ओवन हो। लेकिन हर किसी के पास ओवन को क्लीन करने की प्रॉब्लम होती है। आइए देखते हैं ओवन को कैसे क्लीन करें। फ्रेंड्स, हमें ज़रूरत पड़ेगी एक बोल की और एक लेमन, छोटा सा हो सकता है, एक नाइफ़ की। फ्रेंड्स, अभी आपको हम दिखा देते हैं यहाँ पे कि किस तरह से अंदर आप देख सकते हैं कि कितनी डर्ट हो गई है यूज करते करते। यहाँ पे कॉर्नर में देख सकते हैं, ऊपर आप देखिए ये पूरा ये वाइट वाइट जो स्टेन है वो भी आप देखिए। ये सारे जो हैं काफ़ी गंदा हो चुका है मेरा ओवन। और इधर साइड में जो ये ग्रिल का होता है वहाँ पे भी गंदा हो गया है। साइड वाली वॉल भी गंदी है, नीचे के प्लेट्स भी गंदे हो गए हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले लेमन को कट कर लेंगे। कट करने के बाद पूरा हम इसको बोल में निचोड़ लेंगे। एक ही लेमन की ज़रूरत पड़ती है फ्रेंड्स, ज़्यादा की ज़रूरत हमें नहीं है। एक लेमन में और 200 ml वाटर में हम इसको यूज करेंगे, जो परफेक्टली क्लीन हमारा करेगा। दूसरे लेमन को भी हम इसी तरह से इसमें निचोड़ लेंगे पूरी तरह से। अगर आपको ये जानना है कि इतना ज़्यादा लेमन का जूस कैसे निकलता है तो वो भी मैं आपको कमेंट में बताऊंगा। उसकी भी फ्रेंड एक ट्रिक है। जैसे कि आप देख सकते हो ये हो चुका है। इसको हम अच्छी तरह से लेमन को जूस को मिक्स कर लेंगे वाटर में। उसके बाद हम सीधे इसको ले चल के अपनी ओवन में हम इसको रख देंगे। तो यहाँ अपने ओवन में हम इसको रख देते हैं और हम इसको क्लोज कर देते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे देखने की बात है कि आपके ओवन में एक फंक्शन दिया होता है जिसका नाम है स्टीम क्लीन। आप देख सकते हो यहाँ पे स्टीम क्लीन लिखा हुआ है। आप अपने प्रोडक्ट में सर्च कर लीजिए। उसके बाद हमको सीधे इसमें प्रेस कर देना है स्टीम क्लीन पे। आप देख सकते हो इसका एक कोड आ गया। उसके बाद हमको सिंपली स्टार्ट कर देना है। ये डिफ़ॉल्ट होता है फ्रेंड, अपने आप ही 10 मिनट्स का टाइम ले लेता है। 10 मिनट्स में ये पूरी तरह से क्लीन कर देगा, आपको दोबारा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हम वेट करते हैं 10 मिनट्स तक। ये देखिए बॉइलिंग स्टार्ट हो गया है और ये जो लेमन है ये बॉयल होते होते, और ये हम खोल के यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए कितना अच्छा एयर यहाँ पे भाप बन गया है। ये भाप ऊपर जाएगा, टकराएगा, इसी तरह से हमारा क्लीन होगा। फिर से हम स्टार्ट कर देते हैं इसको और ये फिर से स्टार्ट हो गया है। अभी यहाँ पे फ्रेंड हमारा कंप्लीट हो चुका है, एंड हो गया है। अब हम अपने बोल को यहाँ से निकाल लेंगे। आप ग्लव्स या कपड़े का यूज़ कर सकते हैं बोल को पकड़ने के लिए, क्योंकि बहुत हॉट होता है ये। उसके बाद हमें एक कपड़ा लेना है और अच्छे से जितने भी वाटर इंटरफेस हो उसको हमें साफ़ कर देना। उसके पहले हम ग्लास निकाल लेंगे। उसके बाद अपनी रिंग भी निकाल लेंगे, उसको भी हम थोड़ा सा क्लीन कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स, एक कॉटन का कपड़ा लेके हम अच्छे से अपने ओवन को साफ़ कर देंगे। ये जो भी मॉइस्चर होगा, जो भी ऑयल होगा, डर्ट होगा, वो क्लीन करने से निकल जाएगा। उसके बाद एक नॉर्मल माइक्रोफाइबर कपड़ा लेके आप इसको पोंछ सकते हो। अब आप देखिए फ्रेंड कितनी अच्छी तरह से पूरा क्लीन हो चुका है हमारा ओवन। मैं आपको अंदर दिखाऊँ, ये देखिए कोई ऑयल का स्टेन नहीं है, किसी भी प्रकार कोई डर्ट नहीं है, कोई डस्ट नहीं है। बेसिकली ऑयल स्टेन ही होते हैं जो चारों तरफ चिपक जाते हैं। और ये अभी इसके पहले बहुत ऑयली था, लेकिन अब देखिए आप कोई भी ऑयल नहीं है। बहुत ही अच्छी तरह से ये क्लीन हुआ है और शाइनिंग आप देख सकते हो। जैसे ऊपर में दिखाया था पहले किस तरह से जो है गंदगी थी, ऊपर ऑयल था, लेकिन अब जो है बिल्कुल नहीं है। पूरी तरह से हमारा जो ओवन है वो क्लीन हो चुका है। तो ये बहुत अच्छा मेथड है क्लीन करने का। उसके बाद हम क्या करते हैं, अपनी रिंग को इसमें अंदर रख देते हैं। जैसे हमारा रिंग है, इसको हम इसके अंदर जैसे पहले से था उसको रख देते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग रिंग और इसका जो नीचे प्लेट है उसको हमेशा यूज करें। बिना रिंग और प्लेट के ओवन बिल्कुल यूज़ मत करें। इसके बाद अपने हम प्लेट को भी अच्छे से यहाँ पे प्लेस कर देते हैं ओवन में। ये हमारा प्लेट प्लेस हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं आप लोग को और बताना चाहूँगा। यहाँ पे डोर क्लोज़ कर देते हैं कि जब आप स्टीम क्लीन करते हो तो नीचे से साइड से स्टीम क्या होती है
वो एयर जो होता है वो ठंडा होके वाटर बन जाता है। हमारा एलजी का ऑल इन वन है, इसमें जो ऑप्शन है मैंने आपको पहले बताया। और उस चीज़ को जो है क्लीन करने के लिए आपको बाद में करना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए नीचे आपको यहाँ पे पूरा पानी पानी की तरह हो गया है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जब हम स्टीम अंदर फ्लो होता है वो बाहर जब निकलता है तो वो ठंडा हो जाता है और वो पानी बन जाता है। देखिए इस तरह से निकल रहा है पीछे से। ये चीज़ें आपको बाद में श्योर करना है और आप लोग ज़रूर क्लीन करिएगा। ये सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा जो कोई बताता है, क्योंकि स्टीम क्लीन में चीज़ें होती हैं और ऐसी जगह रखे होती कि हमें पता नहीं चलता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। थैंक यू।